अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारी बाइक का कनेक्टिंग रॉड जो है वो जल्दी आवाज़ क्यों कर जाता है या ऐसी क्या वजह होती है कि हमारी बाइक का कनेक्टिंग रॉड आवाज़ करता है। तो दोस्तों इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि हर चीज़ की एक्सपायरी लिमिट होती है। जब भी एक बाइक चलती है तो वो 40-50 हज़ार किलोमीटर या 60 हज़ार किलोमीटर के बाद या कई बाइक जो हैं वो 1 लाख किलोमीटर तक भी चल जाती हैं और उनका कनेक्टिंग रॉड आवाज़ नहीं करता। उसकी वजह होती है कि आपकी जो आप केयर कर रहे हैं वो बहुत अच्छी कर रहे हैं, इंजन ऑयल टाइम पे चेंज कर रहे हैं। और उसमें सबसे बड़ी जो वजह ये होती है कि एक तो सुबह ठंडी बाइक में रेस नहीं देनी, इंजन को स्टार्ट करना है, स्टार्ट करके उसको छोड़ देना, रेसें नहीं देनी, ठीक है। एक तो ये एहतियात करनी है। दूसरी ये है कि बहुत लंबे गेयर जो हैं वो बहुत लंबे नहीं चलाने, यानी बहुत ज़्यादा रेस नहीं देनी पहले दूसरे गेयर में, दूर तक नहीं ले जाना, बल्कि नॉर्मल उनको चलाना चाहिए। तो उससे हमारी बाइक का कनेक्टिंग रॉड आवाज़ नहीं करेगा, लेकिन वो बहुत देर में जाके करेगा जब उसकी मतलब वो ख़त्म हो जाएगा। तो जब भी कनेक्टिंग रॉड आवाज़ कर जाए तो उसमें एक एहतियात ये करनी है कि जल्दी से जल्दी उस इंजन को खुलवाना है। कनेक्टिंग रॉड का आवाज़ का आपको पता चल गया है, मैकेनिक ने आपको बता दिया कनेक्टिंग रॉड की आवाज़ है, तो फौरी तौर पे इंजन को खोल दें, वरना तो आपको और भी ज़्यादा जो काम है वो करने पड़ जाएंगे। तो यहाँ पे हमारे पास ये जो बाइक है इसके अंदर कनेक्टिंग रॉड की आवाज़ आई, लेकिन उन्होंने काफ़ी देर तक बाइक को चलाया। और काफ़ी देर तक चलाने का नुकसान क्या होता है कि सबसे जो रॉड है ये जाम हो जाता है, इंजन जो है वो फंस जाता है, किक फंस जाती है। ये देखें बहुत ज़्यादा प्ले जो है इसके अंदर रॉड के अंदर आ गई है और इंजन जो है हमने जब इसको खोला तो ये फंस गया था रॉड। अभी भी देखें ये फंस रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। कहीं पे रूले इसके ऊपर आ जाते हैं, कहीं पे नीचे आ जाते हैं, उसकी वजह से जो है आवाज़ कर रहा है और फंस जाता है। तो उसका नुकसान क्या होता है कि हमारा जो पिस्टन है, बाइक धुआं नहीं मार रही होती, लेकिन जो पिस्टन है इसके ऊपर भी जो है स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा आ जाते हैं। उसकी वजह से हमारी जो सिलेंडर का जो काम है, हेड का जो काम है सिलेंडर का, ये भी हमें करवाना पड़ जाता है। पिस्टन ख़राब हो जाएगा तो पिस्टन भी तब्दील करना पड़ेगा। सिलेंडर के अंदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्क्रैचेस आ जाते हैं, तो ये सिलेंडर के अंदर जो स्क्रैचेस आएंगे ये भी हमें ज़ाहिर है इसका बोर करवाना पड़ेगा, पिस्टन भी तब्दील करना पड़ेगा और इसका बाकी काम भी करवाना पड़ेगा। क्योंकि जब रॉड आवाज़ करता है तो इसमें से कचरे निकलते हैं, कचरे हमारे इंजन ऑयल के अंदर मिक्स होते हैं। इंजन ऑयल के अंदर से कचरे पूरे इंजन के अंदर जो है वो सर्कुलेट करते हैं जब ऑयल पंप चलता है। तो ऑयल के अंदर जब कचरे होंगे हमारे वो हर चीज़ को रगड़ देते हैं। जिस तरह ये बैरिंग हैं ये भी ख़राब हो जाएंगे, और जिस तरह पिस्टन है और जिस तरह की चीज़ें हैं, टाइमिंग चेन है, केम के बैरिंग है, गरारियाँ हैं गियर की, सारी की सारी चीज़ें ख़राब होती हैं अगर हम इसको ज़्यादा देर तक चलाते हैं। तो पहली कोशिश ये करें कि रॉड जब भी हमारा ख़राब हो जाए, मैकेनिक ने बोल दिया है, आपने तसल्ली हो गई है कि रॉड आवाज़ कर गया है, तो फिर हमने फ़ौरी तौर पे इंजन खोल के रॉड और बैरिंग तब्दील करने हैं। जब भी रॉड तब्दील करना है ये बैरिंग हमने लाजमी तब्दील करने होते हैं। तो इस तरीके से हम अपने जो बाइक के अंदर नुकसान होने वाला है उसको कम से कम कर सकते हैं। तो जब हमारा रॉड आवाज़ करेगा तो फौरी तौर पे जब बैरिंग और रॉड तब्दील हो जाएगा तो सिर्फ इन पे ही गुजारा हो जाएगा, वरना तो फिर हमारा ये काम भी आगे बढ़ने वाला होता है। ये 78 की बाइक है, इसमें 90 का रॉड होता है। ये देखें इसके ऊपर 90 लिखा होता है। तो जो 90 का रॉड है इसमें स्टार का रॉड डलता है या JH90 का रॉड डलता है। ये 78 वाला सिलेंडर है ना, तो इसमें JH90 या स्टार का रॉड डलता है। तो हमने इसके लिए क्राउन का रॉड ले लिया है, क्राउन का रॉड स्टार वाला ले लिया है। तो क्योंकि ख़र्चा काफ़ी ज़्यादा हो जाता है तो इसलिए इसमें बचत भी हो जाती है और क्वालिटी भी अच्छी मिल जाती है हमें। क्राउन का रॉड आपको बड़ी आसानी के साथ 850-900 का मिल जाता है, जो बहुत अच्छा रेट है, चलती क्वालिटी बड़ी अच्छी होती है इसकी। तो ये हमने फ़िट करवाना है इसमें। ये हम जितनी देर में इंजन की वॉशिंग वगैरह करेंगे तो इसकी जो है क्रैंक वगैरह फ़िट होके आ जाएगी। ये मैं रॉड आपको निकाल के क्वालिटी भी इसकी चेक करवा देता हूँ। ये देखें यहाँ पे इसके ऊपर भी 90 लिखा होगा, 90 लिखा होगा। तो इसकी बैरिंग और ये जो रॉड वगैरह होते हैं ना बड़े अच्छे होते हैं। ये मतलब पिन जो है इसकी बड़ी अच्छी है, बैरिंग इसका अच्छा है और रेट बड़ा मुनासिब है। ज़्यादा महंगे के चक्कर में पड़ते हैं, फिर उसमें ख़र्चा भी ज़्यादा हो जाता है और महंगाई का दौर है भाई, इसलिए इसमें बचत के साथ जो है ना हमें करना पड़ता है ये, क्योंकि लोग जो है जो अफोर्ड करते हैं तो फिर हम उसी हिसाब से काम करते हैं। इसके साथ हमने वेट के बैरिंग भी इसके लिए क्राउन के ले लिए। तो ये हम जो है फ़िट करने के लिए खराद को देंगे, खराद वाले को। खराद वाला हमें ये फ़िट करके देगा, उतनी देर में हम इंजन की वॉशिंग वगैरह कर लेंगे। इंजन हमारा वॉश हो जाएगा तो हम जो है ये फ़िटिंग कर देंगे। तो जब वॉश करके फिर आपको दिखाते हैं दोबारा।
फाइनली दोस्तों हमारी बाइक का जो इंजन का खराद का काम था वो होके आ गया है। ये देखिए क्रैंक के बैरिंग नए डल गए, हमारे कनेक्टिंग राड नया डल गया है, और ये सिलेंडर का काम भी हो गया है। सिलेंडर में पिस्टन हमारा नया डल गया है, और हेड का काम भी हो गया है। हेड में वाल वगैरह जो है वो डल गए हैं, तो वाल भी यहीं पे पड़े हुए हैं। और बाकी का काम जो है क्लच वगैरह का हमने कर लिया है इसका। तो अब इसकी फ़िटिंग करनी है। तो फिटिंग में सिर्फ यही चीज़ का ख्याल रखना होता है कि हमारी बाइक का जब इंजन फिट हो तो इसमें लीकेज नहीं होनी चाहिए किसी किस्म की। मतलब इंजन की पैकिंग वगैरह अच्छी लगाएं हम, और फिटिंग अच्छी कर दें ताकि किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम ना आए। तो उसके लिए यही होता है कि हम पहले गियर को फिट कर लेते हैं बाइक के अंदर। गियर को फिट करने का तरीका मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। तो ये यहाँ पे इस जगह पे हमने गियर शिफ्टर को रखना होता है, और काउंटर शाफ्ट जो है हमारी निचले फिंगर में लगती है, और मेन शाफ्ट जो है हमारी ऊपर वाले फिंगर में लगती है। तो इस तरीके से हमने इसको फिट करना है। और बैरिंग चेक कर लें, बैरिंग हमारे ये सॉफ्ट होने चाहिए, ऑयल वगैरह लगा लें, तसल्ली कर लें। इसके बाद हमने इसे फिटिंग करना है यहाँ पे। तो ये न्यूट्रल पोजीशन है हमारी यहाँ पे, जिस तरफ ये लंबी ये दो पिनों का फासला ज़्यादा है यहाँ पे न्यूट्रल पोजीशन है। अगर हम यहाँ पे घुमाते हैं गियर को तो ये देखें हमारी जो गियर है बिल्कुल सॉफ्ट चलता है, किसी किस्म की कोई आवाज़ नहीं है, और गियर में बाइक हमारी न्यूट्रल रहती है, यानी गियर नहीं रहेगा यहाँ पे, न्यूट्रल पोजीशन रहेगी। तो इसके बाद हमने क्रैंक को फिट करना होता है इसमें। तो क्रैंक को फिट करने का तरीका यही है, जब हमारी बाइक की क्रैंक जब खराद से तैयार होके आ जाए तो हमने क्रैंक को इस तरह इसमें रख लेना है, और यहाँ पे ऑयल डाल के चेक करना है इसमें। जब भी खराद से काम होके आएगा हम यहाँ पे ऑयल डाल के चेक करेंगे, और जो ऑयल है हमारा कनेक्टिंग राड के अंदर आराम से आना चाहिए। मतलब मैं आपको चेक करवा देता हूँ यहाँ पे। ये देखें जी, यहाँ पे राड के अंदर हमारा जो ऑयल है वो सप्लाई बिल्कुल ठीक होनी चाहिए। ये देखें, ये आपको नज़र आ रहा है, बड़ी तेज़ी से ऑयल यहाँ पे आ रहा है हमारा। इसका मतलब ये है कि हमारी सप्लाई क्रैंक की बिल्कुल ठीक है। इसके बाद हमें बाइक गर्म होने का या हमारी जो पिस्टन सीज होने की प्रॉब्लम होती है वो नहीं रहेगी जब हम क्रैंक में ऑयल चेक करके फिट करेंगे। तो बस इतना ही होता है। यहाँ पे इसकी पैकिंग लगा लेनी है, और यहाँ पे दो डावल होते हैं इंजन के अंदर, वो मैं आपको बता दूँ। एक वाली यहाँ पे डावल होती है, एक डावल यहाँ पे होती है। ये दोनों डावलें होना बहुत ज़रूरी है। इसके बगैर जो है इंजन हमारा जो है वो स्मूथ नहीं रहता, इंजन के पीस जो है आपस में सही फिट नहीं बैठते। तो ये डावल भी लगा लेते हैं। उसके बाद इसकी पैकिंग लगाएंगे। तो ये देखें इस तरीके से हम लगाते हैं यहाँ पे, और ये वाली जो डावल है ये मैं लगा लेता हूँ। हमारे लग गए भाई। अब हमने ये पीस इसके ऊपर लगाना है। उससे पहले यहाँ पे बैरिंग के अंदर ऑयल डाल लें, और चेक कर लें बैरिंग में ज़्यादा प्ले ना हो। अगर ज़्यादा प्ले होगी तो हम, अभी इंजन खुला हुआ है, हम चेंज कर लेंगे। लो जी, ये हमारा काम यहाँ तक तसल्ली बख्श हो गया है। अभी हमने ये क्रैंक वाला पीस जो मेन ऑयल वाला पल्ला होता है ये लगाना है। तो इसको, क्योंकि स्पिंडल हम निकालते नहीं है इसमें से, यहाँ इस तरीके से इसको पकड़ के रखना है, और आराम से इसको हिला जुला के अपनी जगह पे बिठा देना है। हल्की सी रबड़ हैमर का इस्तेमाल कर लें। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ ख्याल रखनी है कि जब हम ये पीस बिठा रहे होते हैं तो उस वक्त हमने ये ऑयल पंप की गरारी को घुमा के चेक कर लेना है, और ऑयल पंप की गरारी भी चेक कर लें, ये टूटी तिड़की ना हो। अगर टूटी तिड़की हुई रहेगी तो कुछ दिन चलने के बाद ये ऑयल पंप बंद करने का सबब बन जाती है। तो ये चेक कर लें। और यहाँ पे हमारी इसकी गरारी के अंदर ज़्यादा प्ले नहीं होनी चाहिए। ये देखें काउंटर शाफ्ट के अंदर ज़्यादा प्ले लग रही है, तो हम ये प्ले जो है थोड़ी सी कम करेंगे, एक वाशर इसमें और लगाएंगे। लेकिन उससे पहले पीस को बिठा के देख लेंगे। तो पीस हमारा यहाँ पे बिल्कुल फिट बैठा हुआ है। तो प्ले इसमें जो है ज़्यादा है, थोड़ी सी इसमें प्ले कम होनी चाहिए। इसमें एक वाशर और लगा के फिर हम इसके जो बोल्ट हैं वो लगाएंगे। हमने इसके अंदर वाशर लगाई है, अब बिल्कुल इसके अंदर प्ले नहीं है, हल्की सी प्ले है। तो इस तरह इसमें प्ले होनी चाहिए, और शाफ्ट जाम भी ना हो और हल्की सी प्ले भी हो। फिर उसका फ़ायदा ये होगा कि हमारी बाइक का जो तीसरा गियर है वो ख़राब नहीं होगा। तो यहाँ तक भाई हमने अपने क्रैंक का काम कर लिया है। अभी हमने इसके ये जो बोल्ट हैं ये लगा लेने हैं, और बाकी के इंजन की फिटिंग करेंगे। तो बाकी की जो इसकी साउंड वगैरह है इसको स्टार्ट करके हम बाद में आपको चेक करवा देते हैं। अभी हम इसके इंजन की फिटिंग मुकम्मल करेंगे। मुकम्मल करने के बाद इसको बाइक के अंदर इंजन को चढ़ा के
तो फिर आपको चेक करवाएंगे इसकी साउंड जो है स्टार्टिंग वगैरह कैसी बनती है। तो भाई हमारी बाइक जो है इंजन कंप्लीट हो गया है। अभी किक मार के बाइक को स्टार्ट करके चेक कर लेते हैं। और दूसरा ये है कि 10-15 मिनट के बाद हमने दोबारा इसके टैपड वगैरह सेट करने हैं, तो वो हम बाद में कर लेंगे, लेकिन एक दफ़ा किक मारते हैं। तो किक लगाएं भाई इसमें, ठीक है। तो देखिए जी हमारी बाइक के अंदर से जो कनेक्टिंग रॉड वगैरह की साउंड का मसला था वो बिल्कुल ठीक हो गया है और किसी किस्म की कोई परेशानी नज़र नहीं आ रही है। तो पुरानी बाइक है तो साउंड वगैरह ठीक है, जितना इसका मॉडल है पुराना 12-13 का मॉडल है, तो उस हिसाब से फिर भी जो है बेहतर है। तो इस तरह जो है हम अपनी बाइक के कनेक्टिंग रॉड की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़।